Assalamualaikum. How are you all, kids? I hope you all are fine. How's going your day? Okay, today we are going to learn sound of G. आज हमारा टॉपिक है sound of G. Okay, tell me what is the sound of G? G का क्या sound होता है? The sound of G is G. The sound of G is G. G का sound होता है G. But when the letter G is followed by letter E, letter I, and letter Y, it usually makes a sound of J. Letter J. Okay, tell me what is the sound of J? J का क्या sound होता है? The sound of J is J. मैंने आपको बताया है कि जब लेटर G लेटर E, I या Y के साथ फ्रेंडशिप करता है तो इसका साउंड हो जाता है लेटर J के साउंड की तरह का. कैसा साउंड हो जाता है? J के साउंड की तरह का. ओके, नाउ लेट्स रीड सम वर्ड्स. अब हम कुछ वर्ड्स पढ़ेंगे जिसमें G E के साथ लिखा जाएगा, G I के साथ लिखा होगा या G Y के साथ लिखा होगा. तो हमने इनको कैसे पढ़ना है? लेट्स रीड इट विथ मी. ओके, अब प्रेप क्लास आपकी मर्ज़ी है, आप चाहे ब्लेंडिंग स्टार्ट से स्टार्ट कर लें या आप बैक साइड से स्टार्ट कर लें. ठीक है, सो हम एक बार इसको वैसे पढ़ लेते हैं और उसके बाद हम इसको साउंड के साथ पढ़ेंगे. ORANGES. क्या बना ये क्या वर्ड बना? ओहो, हमें तो पता ही नहीं चला ये क्या वर्ड बना. अब हम क्या करेंगे? अब हम इसको साउंड्स के साथ पढ़ेंगे. जब हम इसे साउंड के साथ पढ़ेंगे तो हमें इस वर्ड का पता चल जाएगा कि कौन सा वर्ड है. लेट्स स्टार्ट इट फ्रॉम द बैक साइड. ओके, विच लेटर इज दिस? ये कौन सा लेटर है? दिस इज लेटर S. दिस इज लेटर S एंड द साउंड ऑफ लेटर S इज क्या साउंड होता है लेटर S का? Okay, these letters have same sound. इन लेटर्स का सेम साउंड होता है. मैंने आपको बताया है आज के टॉपिक में जब लेटर G, E, I या Y के साथ आएगा तो इसका साउंड लेटर J के साउंड की तरह हो जाएगा J. तो हम इन दोनों लेटर्स का साउंड J कंसीडर करेंगे. अगर हम ज और एस के साउंड को ब्लेंड करेंगे तो हमारे पास क्या साउंड आएगा? जिस. ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड. दिस इज लेटर N एंड द साउंड ऑफ लेटर N इज न. द साउंड ऑफ लेटर N इज njus. अब मैंने इन तीनों को ब्लेंड किया तो क्या मेरे पास साउंड आ गया? njus. Okay, this is letter A and the sound of letter A is A. What is the sound of letter A? The sound of letter A is A. Now I'm going to blend all these letter sound. मैं इन सब letters का sound को blend करने लगी हूँ. Angus. अभी भी ये incomplete word है. Okay, which letter is this? This is letter R. This is letter R. And the sound of letter R is R. Sound of letter R is R. Ranges. This is letter O. And the sound of letter O is O. The sound of letter O is O. So the word is oranges. The word is oranges. Do you like oranges? क्या आपको oranges पसंद है? Let's read one another word from back side. सबसे पहले हम इसकी स्पेलिंग पढ़ लेते हैं. LARGE. अब हमें ये नहीं पता कि ये वर्ड क्या है. अब हम इसको साउंड्स करेंगे तब हमें पता चलेगा इस वर्ड का नेम क्या है. ओके,
ओके, लेटर जी जब लेटर ई के साथ, आई के साथ या वाई के साथ आएगा तो इन दोनों लेटर्स की साउंड हो जाएगी लेटर जे के साउंड की जैसी, और लेटर जे का साउंड होता है ज। तो व्हाट इज द साउंड ऑफ दीज लेटर्स? द साउंड ऑफ दीज लेटर्स आर ज। दिस इज लेटर आर एंड द साउंड ऑफ लेटर आर इज र। अगर हम इन दोनों को ब्लेंड करें तो क्या साउंड आ जाएगा हमारे पास? रिच, रिच, रिच। ये कोई वर्ड बन रहा है? नहीं, ये तो कोई वर्ड नहीं बन रहा। चलें हम थोड़ा सा और ब्लेंडिंग करते हैं। विच लेटर इज दिस? दिस इज लेटर ए। दिस इज लेटर ए। नाउ आई एम गोइंग टू ब्लेंड ऑल दीज लेटर साउंड। अब मैं इन सब लेटर्स के साउंड को ब्लेंड करने लगी हूँ। सो द वर्ड इज अर्ज, अर्ज। इज दैट अ राइट वर्ड? क्या ये ठीक वर्ड है? नो, ये तो ठीक वर्ड नहीं है। ओके, अब हम एल को भी इसके साथ ब्लेंड करते हैं। दिस इज लेटर एल एंड द साउंड ऑफ लेटर एल इज ल, arch, arch, large. So the word is large. क्या वर्ड बना ये? large. Okay, tell me what is the meaning of large? large का क्या मतलब होता है? large का मतलब होता है बड़ा। क्या मतलब होता है large का? large का मतलब होता है बड़ा। Okay, let's read some another word having GI sound. Okay, tell me, अब मुझे आप बताएं कि अगर किसी वर्ड में जी और आई एक साथ आएगा तो इसका साउंड क्या होगा? व्हाट इज द साउंड ऑफ दीज लेटर्स? जैसे जी और ई का साउंड जे के साउंड में चेंज हो गया ना, ज हो गया, इसी तरह जी और आई का साउंड भी जे के साउंड जैसा हो जाएगा, ज। ओके, लेट्स रीड द स्पेलिंग फर्स्ट। MAGIC। अब आपने मुझे बताना ये क्या वर्ड है। क्या ऐसे पढ़ने से आपको ये वर्ड पता चल रहा है? इसका नाम पता चल रहा है? नहीं। अब हम इसको साउंड्स के साथ पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा इस वर्ड का और इस वर्ड के मीनिंग का। ओके, सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द बैक साइड। ओके, दिस इज लेटर C एंड द sound of letter C is kh. What is the sound of letter C? Sound of letter C is kh. और इन दोनों लेटर्स का साउंड मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जब लेटर G, E, I या Y के साथ आएगा तो इसका साउंड J के साउंड की तरह हो जाएगा, ज की तरह हो जाएगा। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू ब्लेंड ज एंड ख। देन द साउंड विल बी जक, जक। इज दैट अ राइट वर्ड? क्या ये सही वर्ड बन रहा है? अभी तो मुझे इस वर्ड की कुछ समझ नहीं आ रही। ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड। अब देखते हैं आगे क्या बनता है। दिस इज लेटर ए एंड द साउंड ऑफ लेटर ए इज ए। द साउंड ऑफ लेटर ए इज ए। नाउ आई एम गोइंग टू ब्लेंड ऑल दीज लेटर साउंड। एजिक, एजिक। एजिक क्या वर्ड होता है? एजिक तो कोई वर्ड नहीं होता, ये तो इनकम्प्लीट है ना। अब हम इस वर्ड को कंप्लीट करते हैं। ओके, विच लेटर इज दिस? दिस इज लेटर एम। दिस इज लेटर एम एंड द साउंड ऑफ लेटर एम इज द साउंड ऑफ लेटर एम इज नाउ आई एम गोइंग टू ब्लेंड ऑल दीज साउंड्स। अब मैं इन सब साउंड्स को क्या करने लगी हूँ? ब्लेंड। Agic, agic, magic. So the word is magic. Word is magic. क्या word बना ये? Magic. What is the meaning of magic? Magic का क्या मतलब होता है, किसी को पता है? The meaning of magic is जादू। Magic का मतलब होता है जादू। मैजिक का मतलब होता है जादू। ओके, आई हैव वन अनदर वर्ड, लेट्स रीड इट। GINGER।
अब आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जी और आई और जी और ई भी आ गया। मैंने आपको क्या बताया है, लेटर जी जब लेटर आई, ई या वाई के साथ आएगा तो इसका साउंड लेटर जे के साउंड की तरह का हो जाएगा। जे का साउंड होता है ज, जी और आई का साउंड हो जाएगा ज, और जी और ई का साउंड भी हो जाएगा ज। ओके, लेट्स रीड द वर्ड विद देयर साउंड्स। Okay, this is letter R and the sound of letter R is R. Sound of letter R is R. इन दोनों लेटर्स का साउंड क्या था, ज। ये क्यों साउंड है इसका ज, क्योंकि लेटर जी जब आई, ई या वाई के साथ आएगा तो इसका साउंड लेटर जे के साउंड की तरह का हो जाएगा। सो नाउ आई एम गोइंग टू ब्लेंड ज एंड र साउंड। तो साउंड क्या होगी, जर जर। अभी तो इस वर्ड की कुछ भी समझ नहीं आ रही है। लेट्स रीड इट। नेक्स्ट लेटर, सॉरी, दिस इज लेटर एन एंड द साउंड ऑफ लेटर एन इज द साउंड ऑफ लेटर एन इज जर जर। ये क्या वर्ड हुआ, मुझे तो इसकी कुछ भी समझ नहीं आ रही, आपको आ रही है? चलो हम आगे नेक्स्ट वर्ड पढ़ते हैं, नेक्स्ट लेटर्स पढ़ते हैं। जी और आई का भी सेम साउंड होगा, लेटर ज, सॉरी साउंड होगा ज। सो द वर्ड इज जिंजर जिंजर जिंजर। क्या वर्ड बन गया ये, जिंजर। What is the meaning of ginger? जिंजर क्या होता है, आपने कभी जिंजर देखा है? The meaning of ginger is अदरक। मामा खाने में डालती हैं ना अदरक, उसको कहते हैं जिंजर। ओके, लेट्स रीड वन अनदर वर्ड। अब इस वर्ड में क्या है, इस वर्ड में लेटर जी और वाई एक साथ हैं। मैंने आपको जैसे पहले बताया है, लेटर जी जब ई, आई या वाई के साथ आएगा तो इसका साउंड लेटर जे के साउंड की तरह हो जाएगा, और जे का साउंड होता है ज। ओके, जी वाई एम एन ए एस टी। समझ आई इस वर्ड की, क्या बना? मुझे तो कोई समझ नहीं आई। चलें हम इसके ना साउंड्स को ब्लेंड करके देखते हैं, फिर हमें इस वर्ड का पता चल जाएगा ये कौन सा वर्ड है। सो आप चाहे तो इसको स्टार्ट से भी ब्लेंडिंग स्टार्ट कर सकते हैं, आप चाहे तो इसको बैक साइड से भी स्टार्ट कर सकते हैं ब्लेंडिंग। चलें इस वर्ड की मैं आपको स्टार्ट से ब्लेंडिंग करके बताती हूँ। These two letters having same sound and the sound of these two letters are j. This is letter M and the sound of letter M is Sound of letter M is If I blend these sounds, then the sound will be jum jum. This is letter N and the sound of letter N is Now this is letter A and the sound of letter A is A. The sound of letter A is A. Gymna gymna gymna. Okay, this is letter S and the sound of letter S is S. The sound of letter S is S. Gymnast gymnast. And the last letter is T and the sound of letter T is T. The sound of letter T is T. Gymnast gymnast. So the word is gymnast gymnast. Okay, what is the meaning of gymnast? Gymnast का क्या मतलब होता है, किसी को पता है? The meaning of gymnast is like karate. जिमनास्ट जैसे वो करते हैं ना कराटे, इसी तरह जिमनास्टिक भी एक गेम टाइप कह लें, जिस तरह कराटे होती है इसी तरह जिमनास्टिक भी होती है, तो उसको कहते हैं जिमनास्ट। लेट्स रीड वन अनदर वर्ड।
So the sound of these two letters are J. And this is letter M, and the sound of letter M is gym. So the word is gym. जिम किसे कहते हैं? जिम कहते हैं एक्सरसाइज करने वाली जगह को, जहाँ पे हम एक्सरसाइज करने जाते हैं ना, उस प्लेस को कहते हैं जिम. सो डियर किड्स, दिस इज़ अवर टॉपिक टुडे. आई होप कि आपको आज का टॉपिक समझ आया होगा. आज के टॉपिक में मैंने आपको बताया है लेटर जी जब लेटर ई, आई या वाई के साथ आता है तो इसका साउंड लेटर जे के साउंड की तरह हो जाता है, और जे का साउंड होता है ज. नाउ अब आपने अपनी बुक से इन सब वर्ड्स को रीड करना है, इनकी रीडिंग करनी है. जिस तरह मैंने बताई है ना, सेम वैसे ही आपने इनकी क्या करनी है, रीडिंग करनी है.